हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय अनदर मिनी ब्लॉग। आज मैं अपने गार्डन आया हूँ जहाँ पे बहुत सारी वेजिटेबल्स लगी हुई हैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे वेजिटेबल ग्रोथ करती हैं। और ये भी सारी बिल्कुल फ्रेश वेजिटेबल लगी हैं मेरी गार्डन में। तो आप जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक और देखिए कैसे मैं सभी वेजिटेबल्स को आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं दिखाऊँगा आपको ये पम्पकिन का पौधा। ये लगा हुआ है पम्पकिन का फूल, देखिए ये लगा, कितना प्यारा लग रहा है। इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स लगी हुई हैं। ये एक कद्दू इधर लगा हुआ है, ये रहा, और भी बहुत सारी लगी हुई हैं। एक यहाँ पे लगा हुआ है, ये आप देख लीजिए। ये सारी वेजिटेबल्स एक दिन में नहीं उगती हैं, इसके लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। डेली पानी से सींचना पड़ता है, फिर जाके कहीं ये इतनी अच्छी फसल आती है। तो आप देखते रहिए। ये देख लीजिए, ये कद्दू लगा हुआ है और दो चार उधर लगे हुए हैं। ये जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक, आपको मैं दिखाता हूँ अपने गार्डन की सारी वेजिटेबल्स। ये छोटा सा पौधा देख लीजिए, कितना प्यारा लग रहा है। ये वाटर स्पीड, ये किस चीज़ का पौधा है? आप लोग कमेंट में बताइएगा ये किस चीज़ का पौधा है। मुझे तो नहीं पता है किस चीज़ का है, लेकिन इसमें ये पर्पल कलर के जो है फ्लावर्स आते हैं और ये कुछ इस प्रकार से दिखता है, देख लीजिए। और इसका नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ मेरा ये नींबू का पेड़। ये बड़ा तो हो गया है, लेकिन इसमें नींबू नहीं आया हुआ है। ये देख लीजिए मेरा अमरूद का पेड़। ये इसमें अमरूद आया हुआ है। नींबू का नज़ारा कुछ देख लीजिए, कुछ इस